ये जी 0-0 खाली कांटा और ये बछड़ा आ गया। चलो जी करो बिस्मिल्लाह। ओहो सैर थे यही 219 kg। सही असल रोशनी है, रोशनी की वजह से नज़र नहीं आ रहा। चलो ही लाओ 219 किलो। ये उतार दिया खाली कांटा। ये 5 बता रहा है। ये हवा का प्रेशर है ऊपर इसके, बाकी 0-0।